3 facts about shark। एकबॉट शार्क्स सैकड़ों मिलियनों सालों से हैं। इनका जीवन कला डायनासोर्स से पूर्व है। इन्हें अक्सर जीवित जीवाश्म कहा जाता है। 2 उत्कृष्ट अवस्थितियां। शार्क्स के अद्भुत अवस्थितियां होती हैं, जिसमें से एक तेज गंध का अनुभव होता है, जो उन्हें पानी में छोटी मात्रा में खून की पहचान करने की सामर्थ्य प्रदान करता है। 3 शार्क्स के कई पंक्तियां होती हैं और वे अपने जीवन भर में इन्हें नियमित रूप से बदलते रहते हैं। कुछ प्रजातियां अपने जीवन में हजारों दांतों से गुजर सकती। ऐसी फैक्ट्स जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।